गाइस ये है काफ़ी सारे कार्डबोर्ड के पीसेस और इससे हम बनाने वाले हैं एक काफ़ी छोटा मिनी ट्रक। तो उसके लिए काट रखे हैं हमने यहाँ पर कुछ इस तरीके के कार्डबोर्ड के पीसेस। तो ये किस तरीके से लगाएंगे सब आपको दिखाने वाले वीडियो के अंदर। तो चैनल पर नए हो चैनल को सब्सक्राइब करके वीडियो को लाइक जरूर से कर देना। तो ये मिनी ट्रक बनाना शुरू करते हैं। तो उसके लिए सबसे पहले चाहिए हमें ये वाला पीस और इस सभी को कर देना है साइड। तो इसके ऊपर चिपकाना हमें सबसे पहले इन दोनों पीसीस को। तो इन दोनों पीसीस को हमें कुछ इस तरीके से दोनों साइड चिपका देना है। तो फटाफट से इसको चिपका देते हैं। गाइस बन गया फाइनली हमारा जो मिनी ट्रक है एकदम मस्त सा। और देखो भाई काफ़ी मस्त लग रहा है ना। और इसको हम लोग इजीली चला भी सकते हैं और मन करे तो हम लोग इसकी यहाँ पर खिड़की या विंडो जो बोलते हैं उसको बना सकते हैं और आगे से ग्लास बना सकते हैं और आगे जाए तो नंबर भी लिख सकते हैं। और फाइनली हमारा जो बन के ये मिनी ट्रक है तैयार हो गया है। इसको गाइस अभी यहाँ पे ट्रक को मैंने कर दिया है कलर। और अभी कलर करने के बाद जो ट्रक है भाई काफ़ी मस्त दिख रहा है, देख रहे हो। मतलब मैंने इसको ब्लू और ब्लैक कलर का थोड़ा कॉम्बिनेशन दिया है और काफ़ी मस्त लग रहा है। तो मज़ा आया, वीडियो को लाइक करके चैनल को सब्सक्राइब करना मत भूलना। और इसको रख देते हैं हम सजा के।